हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है एक बच्चा हांडी में से निकला है। एक खूबसूरत बच्चा है जो प्योर वाइट है एंड रेड आइज है। ये देखिए, येलो वाली उसकी माँ है एंड वाइट वाला उसका फादर है। देखिए, आपको दिखाऊं। देखिए, ये मेरे हाथ पे कितने प्यार से बैठा है। कितना खूबसूरत बच्चा है, ब्यूटीफुल। तो इसको उड़ना भी नहीं आता, बड़ा प्यार से बैठा है मेरे हाथ पे, इत्मीनान के साथ, बिल्कुल शांति से। बड़ा ही खूबसूरत बच्चा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। फुल टेल है, प्योर वाइट है और रेड आइज है। सो फ्रेंड, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक्स फ्रेंड्स।